ಮಲ್ಲೇಶ್ವರ ನಟರಾಜರು ವೇಣುಮೂರು ರಾಮಣ್ಣವರು ಎಲ್ಲ ಕೆಳಗಡೆ ಹೋಗೋಣ. ಇದು ನಮ್ಮ ಮೈನಾರಿಟಿ ಸಭೆ ಆಗಿದ್ರಿಂದ ನಮ್ಮ ಮೈನಾರಿಟಿಯವರಿಗೆ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆ ಕೊಟ್ಟು ನಾವೆಲ್ಲ ಕೆಳಗಡೆ ಹೋಗಬೇಕು. ಅದನ್ನ ಬಯಸಿದ ಅನ್ನತೆ ಬಯಸ್ಕೊಳ್ಳಿ, ದಯವಿಟ್ಟು ಅನ್ನತೆ ಬಯಸ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಧ್ಯಕ್ಷತೆಯನ್ನು ನೀವೇ ಇಸ್ಕೊಬೇಕು. ಓಕೆ, ದಯವಿಟ್ಟು ಒಪ್ಪಿಕೊಳ್ಳಿ. ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ, ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ ಸರ್. ಶಿವಸ್ಪುರ ಮಾಲೂರು ದಯವಿಟ್ಟು ವೇದಿಕೆ ಬನ್ನಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಪ್ರೋಟೋಕಾಲ್ ಪ್ರಕಾರವಾಗಿ ನೀವು ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು, ದಯವಿಟ್ಟು ಮೇಲೆ ಬನ್ನಿ. ಇವತ್ತಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಕೇಂದ್ರ ಬಿಂದು ನೀವು, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲಾ ವೇದಿಕೆ ನಾವಿರ್ತೀವಿ ಅಂತಪ್ಪ, ಎಲ್ಲಾ ವೇದಿಕೆ ನಾವಿರ್ತೀವಿ, ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಇರ್ತೀವಿ ನಾವು. ಇವತ್ತು ಇವತ್ತಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಿಂತಾಗಿರ್ತದೆ. ಯಾರು ಅಣ್ಣ ಬಯಸ್ಕೊಂಡು ಬೈಕಿರಿ, ಇಲ್ಲ ಬೈದ್ಬಿಡ. ನಾವೆಲ್ಲ ಕೆಳಗಡೆ ಕೂತಿರ್ತೀವಿ, ನಿಮ್ಮ ಅನಿಸಿಕೆ ನಾವು ಕೇಳ್ತೀವಿ. ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ನಾಯಕರಾಗಿರ್ತಕ್ಕ ಕೋಲಾರದ ಮಂಜುಮಾನ್ ಗುಂಪಿನ ಜಮೀರ್ ಸಾಹೇಬರಿಗೆ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷ, ಹಿರಿಯ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷನ ಪೋಸ್ಟ್ ಕೊಟ್ಟು ನಾನು ಅನೌನ್ಸ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಎಲ್ಲ ಪತ್ರಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಕಟ ಆಗಿದೆ. ನಾವೆಲ್ಲ ಜೋರು ಚಪ್ಪಾಳೆ ಮುಖಾಂತರವಾಗಿ ಅವರ ಅಭಿನಂದನೆ ಬಂದ ತಕ್ಷಣ ಲೈಟ್ ಬಂತಲ್ಲಪ್ಪ. ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಜನ ನಾವು ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಕೋಲಾರ ಭಾಗಕ್ಕೆ ಒಂದು ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಸಂತೋಷವಾದ ಸುದ್ದಿ. ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ದೇವೇಗೌಡರಿಗೆ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿಗೆ ಮತ್ತು ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷವಾಗಿ ಮತ್ತು ಪರೋಕ್ಷವಾಗಿ ಒಂದು ಚಪ್ಪಾಳೆ ಮುಖಾಂತರವಾಗಿ ಅಭಿನಂದನೆ. ಇವತ್ತಿನ ಪ್ರಾಸ್ತಾವಿಕ ಭಾಷಣವನ್ನ ನಮ್ಮ ಅಂಜುಮನ್ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ನಮ್ಮ ಜಮೀರ್ ಸಾಹೇಬರು ಈ ಪ್ರಾಸ್ತಾವಿಕ ಭಾಷಣ ಅಂದ್ರೆ 18ನೇ ತಾರೀಕು ಏನ್ ಮಹತ್ವ, ಅದರ ಉದ್ದೇಶ ಏನು, ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಬಗ್ಗೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಬಗ್ಗೆ ಮತ್ತು 18ನೇ ತಾರೀಕು ನಮ್ಮ ಮೈನಾರಿಟಿ ಸಮಾವೇಶದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಬಗ್ಗೆ ಪ್ರಾಸ್ತಾವಿಕ ಭಾಷಣವನ್ನ, ಅದರ ಉದ್ದೇಶಿತವಾಗಿ ಏನು, ಯಾವ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕೋಲಾರ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದಾರೆ, ಇದ್ರ ಮಹತ್ವ ಏನು, ಇದರಿಂದ ನಾವು ಯಾವ ಸಂದೇಶನ ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೊರಟಿದೀವಿ ಅನ್ನೋದನ್ನ ಒಂದು ಪ್ರಾಸ್ತಾವಿಕ ಭಾಷಣವನ್ನ ನಮ್ಮ ಜಮೀರ್ ಸಾಹೇಬ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ನನ್ನ ಕಳ್ಕೊಂಡ ಮತ್ತೆ ಕೇಳ್ಕೊತೇನೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ರಹಮತುಲ್ಲಾ. ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕಾ ಶುಕ್ರ ಎಹ್ಸಾನ್ ಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ನೇ ಮುಝೆ ಏಕ್ ಜಿಮ್ಮೇದಾರಿ ಇಸ್ ಪಾರ್ಟಿ ಕೇ ಲಿಯೇ ದಿ ಹೈ. ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕಾ ಶುಕ್ರ ಅದಾ ಕರ್ತೇ ಹುಯೇ ಪಾರ್ಟಿ ಸೇ, ಪಾರ್ಟಿ ಕೇ ಸೀನಿಯರ್ ಹಲೋ ಅಪ್ಪಾಜಿ ಶ್ರೀ ದೇವೇಗೌಡ ಸಾಹಬ್, ಎಚ್ ಡಿ ಕೆ ಕುಮಾರ ಸ್ವಾಮಿ ಸಾಹಬ್, ಔರ್ ಖಾಸ್ ಸಿ ಎಂ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಸಾಹಬ್ ಕಾ ಮೈ ಶುಕ್ರಿಯ ಅದಾ ಕರ್ತೇ ಹುಯೇ ಆಪ್ ಲೋಗೋ ಕಾ ಭೀ ಮೈ ಶುಕ್ರಗುಜಾರ್ ಹೂಂ. ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾ ನೇ ಮುಝೇ 15 ಸಾಲ ಅಂಜುಮನ್ ಕಿ ಖಿದ್ಮತ್ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಮೌಕಾ ಅತಾ ಫರ್ಮಾಯಾ. ಇಸ್ ಅಂಜುಮನ್ ಕೋ ಲೇಕರ್ ಹಮನೆ ಬಹುತ್ ಸೇ ಕೋಶಿಶ್ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಬಾದ್ ಏಕ್ ಮುಕಾಮ್ ಪೆ ಪಹುಂಚಾಯಾ ಹೈ. ಆಜ್ ಕೋಲಾರ್ ಮೇ ಅಂಜುಮನ್ ಕಿ ಏಕ್ ಹೈಸಿಯತ್ ಬನತಿ ಹೈ. ಶಹರ್ ಕೆ ಹರ್ ಆಫೀಸ್ ಮೇ, ಪೊಲೀಸ್ ಕೆ ಹರ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಮೇ ಇಸ್ಕಿ ಇಜ್ಜತ್ ಹೈ.
हमारा मकसद हमारी कौम को एक प्लेटफॉर्म पे लेके आना, उनकी जो भी तकलीफें हैं उसे दूर करना, ये अंजुमन का मकसद है। 1930 को दो में मेरे दादा साहब हाजी मोहम्मद मुस्तफा साहब इसका फाउंडेशन रखे थे और इसके लिए जायदाद भी देकर आए। पूरे कर्नाटक में सबसे पुरानी इदारा जो है, पुराना इदारा जो है, ये अंजुमने इस्लामिया है। हुबली के दूसरे जो भी इदारे हैं अंजुमन के, उससे भी पुराना इदारा हमारा अंजुमन बोला होता है। तो अल्लाह ताला वहां से मुझे खिदमत करने का मौका दिया। मेरी पहचान आज से नहीं, सीएम इब्राहिम साहब से 1970 से, मेरे कॉलेज के जमाने से भी सीएम इब्राहिम साहब मेरे करीब थे। मैं जब अंजुमन सदर के हैसियत से आया उस वक्त पे अर्थात जनाब सीएम इब्राहिम साहब हमारे अंजुमन के लिए 50 को 6 एकड़ जमीन देकर आए। उस जमीन पे खासकर मुसलमानों की तालीम के लिए एक यूनिवर्सिटी का वादा करके हैं, कॉलेज बनवाने का भी वादा करके हैं। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में हमारी पार्टी की हुकूमत होगी, हमें यकीन है। और श्री कुमार स्वामी इस कर्नाटक के मुख्यमंत्री जरूर बनेंगे इंशाअल्लाह। बहुत सालों से हम एक दूसरी पार्टी से ताल्लुक रखे थे, लेकिन उसके बारे में उसका रिजल्ट हमें बार बार मिलता गया। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि मुसलमान जो है कांग्रेस से जुड़ा हुआ है, लेकिन ये बात 100% गलत है। आप देख रहे हैं इस स्टेज पे मेरी बहनें बैठी हुई हैं जिनका ताल्लुक जेडीएस से है और स्पॉन्सर्स भी हैं। तो यही एक मिसाल हमारे लिए काफी है कि हम जेडीएस से जुड़े हुए हैं। आज जो है जेडीएस की ताकत, खासकर हम माइनॉरिटीज बनना चाहते हैं, एक उम्मीद एक भरोसा लेकर हम इस पार्टी से जुड़े हुए हैं। सबसे पहले अल्लाह से उम्मीद है, बाद कुमारस्वामी और सीएम इब्राहिम साहब से भी उम्मीद रखते हैं कि आने वाले दिनों में मुसलमान की जो तकलीफ है वो इंशाअल्लाह हल होगी। अब इसी मकसद को लेकर हमने 18 तारीख को एक प्रोग्राम रखा हुआ है जिसमें डिस्ट्रिक्ट सारे डिस्ट्रिक्ट के मुसलमान भाई इंशाअल्लाह इकट्ठा होंगे। मैं खासकर आप लोगों से गुजारिश करता हूं, इस प्रोग्राम को कामयाब आप बनाएंगे तो इसका मैसेज सारे कर्नाटक में जाएगा। इसी वजह से हम लोग ये प्रोग्राम कर रहे हैं। इस प्रोग्राम को कामयाब होने में रुकावटें भी डाल रहे हैं, वो तो सियासत की बात है। इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद हमारे साथ है, अल्लाह के ऊपर हमारा ईमान है, हम इंशाअल्लाह इसे कामयाब बनाएंगे। सिर्फ आप लोग अपने अपने साथियों को लेकर अपने अपनी जगह से, मिसाल के तौर पे मुड़बागल, श्रीनिवासपुर, मालूर, बंगारपेट, जो भी जितने भी आपके होने वाले एमएलए साहेबान आज यहाँ मौजूद हैं, मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि इन्होंने आज माइनॉरिटीज को इतनी इज्जत दी कि उनकी जगह हमें बिठा कर हमारी इज्जत और बढ़ा दी। मैं इसके लिए हमारे डिस्ट्रिक्ट के प्रेसिडेंट साहब और सारे होने वाले एमएलए, होने वाले क्या हो गए समझो, इंशाअल्लाह होने वाले क्या हो गए जो एमएलए से हमारे, उन सबका मैं फिर से एक बार शुक्रिया अदा करता हूँ। 18 तारीख को 11 बजे प्रोग्राम इंशाअल्लाह शुरू होगा।
इस प्रोग्राम के लिए जूनियर कॉलेज मैदान रखा गया है। वहां पे फंक्शन के बाद दोपहर में खाने का भी इंतजाम किया गया है। अब बेफिक्र होकर प्रोग्राम पूरा सुनने के बाद, हमारे जो लीडर्स आ रहे हैं उनकी बात सुनने के बाद, वो लोग बताएंगे, मेरे से अच्छी तरह से बताएंगे कि जनता दल में मुसलमान आने के बाद उनको क्या क्या फायदा होगा। इससे पहले भी हमें मालूमात है, जब देवागढ़ा साहब यहां से दिल्ली पहुंचे तो उनके साथ सीएम इब्राहिम साहब भी थे। रिजर्वेशन जो मुसलमानों को आई वो इनके बदौलत ही आई, मगर बहुत से काम इन्होंने मुसलमानों के लिए किया है, लेकिन इसका प्रचार नहीं हुआ, इसका प्रचार नहीं हुआ। दूसरी पार्टी वाले काम कम करते हैं, प्रचार ज्यादा करते हैं। खासकर ये जो पार्टी आई है, जो पार्टी हमारे आगे जो है सही तरीके से सच्चाई बयान करना है, तो कांग्रेस पार्टी वालों ने ही हमारे डिस्ट्रिक्ट पे एक आफत बुला के छोड़े, उनके बदौलत ही हमें तकलीफ हो रही है। इंशाल्लाह अगर वक्त मिला, मौका मिला, तो मैं अगले बार इसके बारे में आपको डिटेल सुनाऊंगा। आज फिर ये लोग जो बीजेपी को साथ दिए, जो बीजेपी की पार्टी को साथ देकर उनको सामने लेके आए, उसी तरह के आदमियों को एमएलए के इलेक्शन में लाने की कोशिश कर रहे हैं। इस बात से आप होशियार रहना जरूरी है। जो लोग मुसलमानों के वोट लेकर आज मुसलमानों की जरूरत नहीं बोलने वालों को साथ देने वाले, यही कांग्रेस वाले हैं। मैं सारे फर्दन लाभ लेना नहीं चाहता, मेरे से ज्यादा सियासत आप जानते हैं। मैं सियासत में बहुत देर से आया हूं, लेकिन दूर से सियासत बहुत कुछ देखा हूं मैं। इस मौके पर हम मुसलमानों को चाहिए कि होशियारी से, अकलमंदी से काम करें, हमारे वोट जो है वो बटने ना दें। अगर हम एक होकर जनता दला को काम करेंगे तो यकीनन हमारी आने वाली सरकार जेडीएस की ही होगी। ये उम्मीद लेकर हमें काम करना चाहिए। 18 तारीख को जो है प्रोग्राम होगा 11 बजे, प्रोग्राम के बाद खाने का इंतजाम है, और हर जगह से आपको अपने एमएलए जो हैं आने की जिम्मेदारी ले रहे हैं, बसों का इंतजाम करेंगे। आप अपने साथियों के साथ मेहरबानी से आप पहुंचेंगे तो ये कामयाब होगा। इंशाल्लाह मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने में साथ देंगे।